दोस्तों चिकू बोलता है, भैया मुझे भूख लगी है, मेरे लिए मैगी बना दो। तब इसका भाई बोलता है, चिकू मैं काम कर रहा हूँ, तू मम्मी के पास जा, उनसे बनवा ले। उसके बाद चिकू अपनी मम्मी के पास जाकर बोलता है तो उसकी मम्मी बोलती है, बेटा मैं मंदिर जा रही हूँ, तू चच्चा से बनवा ले। उसके बाद चिकू उदास होकर चच्चा से बोलता है तो चिकू का चच्चा बोलता है, मैं काम कर रहा हूँ, मैं नहीं बना सकता। पर दोस्तों अब जो आगे होगा उसको देखने से पहले दोस्तों अगर आप भी चाहते हो चिकू को मैगी मिल जाए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो गाइस लास्ट में ऐसा होता है चिकू खुद मैगी बना लेता है।